हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। फिर से आ गया हूँ बैक गाइस। तो ये मेरे हाथ में है कैनन का M50 Mark II और इसमें मैंने भाई ये एडाप्टर लगाया हूँ। उसके बाद ये लेंस सिग्मा का 250 से लेके 600 तक है। तो अब इससे हम थोड़ा बहुत अभी आप लोगों को दिखाएंगे बर्ड का फोटोग्राफी करके, जो कि मेरे को यहाँ दिखा, थोड़ा सा मेरे रूम के साइड में बगल में दिखा, एक दो बर्ड दिखा। तो उसका मैं फ़ोटो लेके आप लोगों को दिखाता हूँ कैसा आता है, आप लोग बताना। तो भाई जैसे कि छुप के लेना होगा भाई। तो हम फ़ोटो लेते हैं फिर दिखाते हैं भाई। थोड़ा सा उधर भी एंगल कर लेना जहाँ फ़ोटो हम लेंगे, और ज़्यादा आगे जाएंगे गाइज हम तो फिक्स ही है कि गाइज वो भाग जाएगा। देखा गाइस, जैसे आप लोगों को मैं बताया था, तो देखने के साथ ही भाग जाता है। देखो गाइस, वो आके यहाँ से दिख के गया कि हाथ में क्या है भाई। तुम्हें पता चला भाई? देखा तुमने? यहाँ से रिटर्न होके गया। तो गाइस काफ़ी चतुर रहता है बर्ड सब भी। मैंने जैसे कि 2-3 फोटो क्लिक कर लिया हूँ। कपल बर्ड दिखा मेरे को। अब 2 कपल बर्ड का भी फोटो एक साथ निकालते हैं भाई। फ्रेम में अच्छे तरीके से सेट करने का प्रयास करेंगे, बिल्कुल मतलब दोनों मतलब यूनिक लगे कुछ, ठीक है ना गाइस। हम निकालते हैं फिर दिखाते हैं गाइस। उधर निकालते हैं, वहाँ है दोनों बैठा हुआ, वहाँ से तो जूम नहीं हो पाएगा, पर इससे जूम मैं कर लूँगा।